एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं आपको एक बताती हूँ टिप्स जिससे कि आप सर्दी खांसी जुकाम सबको चुटकियों में भगा सकते हैं। तो गाइज़, ये है दालचीनी। इसको आप पानी में बॉईल करके भी पी सकते हैं खाली, और आप इसको चाय बना के भी पी सकते हैं। 2 से 3 बार आपको इसको बनाना है। तो मैंने इसको पानी में अच्छे से बॉईल कर लिया है। चीनी पत्ती डालूंगी इसमें, और उसके बाद में डालूंगी मैं इसमें दूध। इसे अच्छे से बॉईल करूँगी, फिर डालूंगी मैं इसमें अदरक घिसने के बाद में। इसको अच्छे से बॉईल करना है गाइस। गारंटी के साथ में आपकी खांसी जुकाम बुखार सब खत्म हो जाएगा, लेकिन आपको 2 से 3 बार इसको पीना है गाइस। तो कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? ये है हमारी गरम गरम चाय, आइए और पीजिए। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब थैंक करना यू ना फॉर भूलें। थैंक यू वॉचिंग। फॉर वॉचिंग।